नमस्कार दोस्तों, मेरे YouTube चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए एक नई वीडियो लेके आई हूँ जिसमें मैं आपको बताऊंगी अगर आपकी हड्डियों से कट-कट की आवाज आती है तो आप इससे किस प्रकार छुटकारा पा सकते हैं। क्या आपने कभी महसूस किया है कि अचानक उठते बैठते या चलते फिरते आपके जोड़ों से कभी कट-कट की आवाज आई हो? अगर ऐसा हुआ बहुत बार हुआ है तो इसे नजरअंदाज बिल्कुल भी ना करें। ये हड्डियों से जुड़ी गंभीर समस्या का संकेत हो सकता है। हड्डियों से इस तरह की बार-बार आवाज आने पर आप डॉक्टर से परामर्श जरूर करें। साथ ही नीचे बताई गई इन 3 चीजों का सेवन करने से आपको हड्डियों की कट-कट से आने वाली आवाज से राहत जरूर मिलेगी। आगे बढ़ने से पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आने वाली मेरी लेटेस्ट वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। चलिए अब मैं आपको बताती हूँ कौन सी 3 चीजें हैं जिन्हें खाने से आपको हड्डियों से आने वाली कटकट आवाज से राहत मिलेगी। मेथी के दाने। मेथी के दाने का सेवन हड्डियों के लिए फायदेमंद होगा। इसके लिए रात को आधा चम्मच मेथी के दाने पानी में भिगो दें। फिर सुबह मेथी दानों को चबा चबा कर खाएं। साथ ही इसके पानी को भी पी लें। नियमित रूप से ऐसा करने से हड्डियों से आने वाली आवाज बंद होने में आपको मदद मिलेगी। दूध जरूर पिएं दोस्तों, हड्डियों के लिए दूध बहुत जरूरी है। हड्डियों से कटकट की आवाज आने का मतलब ये भी हो सकता है कि उनमें यूबिलिकेंट की भी कमी हो गई हो। अक्सर उम्र बढ़ने के साथ साथ यह समस्या बढ़ने लगती है, इसलिए शरीर को पर्याप्त मात्रा में कैल्शियम देना बहुत जरूरी है। कैल्शियम के अन्य स्रोत लेने के अलावा भरपूर दूध पीजिए। तीसरा है दोस्तों सबसे महत्वपूर्ण, गुड़ और चना खाएं। भुने चने के साथ गुड़ का भी सेवन शरीर के लिए बेहद फायदेमंद बताया गया है। भुने चने में कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन, कैल्शियम, आयरन और विटामिन भरपूर मात्रा में पाया जाता है। दिन में एक बार गुड़ और भुने चने का सेवन जरूर करें। इससे हड्डियों की कमजोरी दूर हो जाएगी और कटकट की आवाज आना भी बंद हो जाएगा। दोस्तों, ये 3 चीजें बताई हैं जो मैंने आपको, इनका सेवन जरूर कीजिए, इससे आपको राहत जरूर मिलेगी। अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। बाय।